दोस्तों अभी मैं एक वीडियो को प्ले करने वाला हूँ, उसे ध्यान से देखना। उससे रिलेटेड एक बहुत ही शॉकिंग फैक्ट है। चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसका म्यूजिक। ये कोई साउंड इफेक्ट नहीं है, बल्कि इसे प्रोफेशनल्स द्वारा कुछ इस तरह से बनाया जाता है और इसका मूवीज में भी काफी ज्यादा यूज होता है।